फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन बिट्टू की रसोई। आज हम बनाएंगे आपके लिए काढ़ा। अभी सर्दी बहुत चल रही है, बच्चों को सर्दी खांसी बहुत हो रही है, तो हम इसके लिए बनाएंगे काढ़ा। उसके लिए हमें 1 गिलास पानी बॉयल होने के लिए रखना है और इसे हमें 2 मिनट तक के अच्छे से बॉयल होने देना है। काढ़ा के लिए हम सबसे पहले थोड़ा सा हम उसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर, थोड़ा ही डालेंगे, 1 चिमटी जैसा। पानी को अच्छे से बॉईल होने देंगे और उसमें थोड़ा सा हम टर्मरिक पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें काली मिर्च डालेंगे, इसे आप कूट कर भी डाल सकते हैं, मैं कूट कर भी डालूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हम काली मिर्च थोड़ा सा इस पे ऐड करेंगे। 4-5 इसमें लौंग ऐड करेंगे। अभी ठंड में बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हो रही है, ये बच्चे से लेके बड़े तक आप इस काढ़ा को पिलाइएगा। थोड़ा सा हम इसमें तुलसी पत्ता डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे 2 मिनट तक के। इसमें मैं थोड़ा सा गिलोय भी डालूंगी। गिलोय अभी मेरे रूम में ही लगा था, तो मैंने गिलोय तोड़ के लाया है। इसका पाउडर भी आता है, बट मैं ताज़ा फ्रेश गिलोय यूज़ कर रही हूँ खांसी के लिए, जो ज़्यादा अच्छा है, बेस्ट है। थोड़ा सा हम इसमें गिलोय डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये गिलोय मैंने मार्केट से लाया था। आप चाहें तो इस टाइप का गिलोय, आपके घर में गिलोय का पेड़ नहीं है तो आप इस टाइप का गिलोय भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैं थोड़ा ही इस पर ऐड करूँगी और इस पानी को हमें कंटिन्यू 2 मिनट तक के अच्छे से बॉईल करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमें 2 मिनट तक के, जब तक इसका पानी आधा ना हो जाए, हमें इसे कंटिन्यू बॉईल करना है 2 मिनट तक के। आपके बच्चों को सर्दी खांसी रहती है तो ये काढ़ा आप कंटिन्यू 8 दिन तक के बनाएंगे और अपने बच्चों को पिलाएंगे। इससे खांसी में उन्हें राहत मिलेगी, सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करेगा। फ्रेंड्स, 10 मिनट तक के इस काढ़े को आपको कंटिन्यू पकाना है। सर्दी के समय आप जाते हैं डॉक्टर के पास, हज़ारों रुपए देते हैं, इससे अच्छा आप इस टाइप से काढ़ा बनाकर घर पर पिए, अपने बच्चों को दे, तो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, नुकसान नहीं करेगा। ठंडी के सीजन में ऐसा काढ़ा कम से कम आपको 8 दिन बनाकर पीना है, तो आपकी सर्दी खांसी ठीक हो जाएगी। देखिए, इसे इस तरह से हमें छन्नी से छानकर एक कप में रखना है और इस काढ़े को बच्चे से लेके बूढ़े तक को आप पिला सकते हैं। मैंने ये ज़्यादा तेज इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि मैंने इसमें कोई भी चीज़ें कूट कर नहीं डाली। मैंने काढ़ा कैसा बनाया है आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।